हेलो दोस्तों, मैं अरविंद आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने चैनल ट्री की दुनिया अरविंद में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूं जूक रोकर्स थंडर 40 वॉट के स्पीकर वर्सेस बोट पर्टिपल 20 वॉट के स्पीकर का इनडोर साउंड टेस्ट। यहाँ पर मुझे कैसा लगा है और आप लोगों को कैसा लगा है सब क्लियर हो जाएगा। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और मुझे कैसा लगा मैं इस वीडियो में ही आप लोगों को बता दूंगा। आपको बस करना इतना है, अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमें रियल डिफरेंस दिखाएंगी इसी साउंड में ही। एक चीज़ आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं, जो हमारे जूक रोकर थंडर हैं ये है 40 वॉट्स के आउटपुट के साथ मिलते हैं, 40 वॉट के स्पीकर के आउटपुट के साथ। और जो हमारे पर्टिपल 60 है बोट कंपनी के, ये हमें मिलते हैं 20 वॉट यानी 20 वॉट के आउटपुट के साथ। पर यहाँ पर रियलिटी जो निकल के आती है दोस्तों, वो माइंड ब्लोइंग ऑसम, क्या ही कहना है, जो भी कहना है, कमाल की रियलिटी निकल के आती है। इसके हिसाब से क्या मेरा ओपिनियन है मैं आप लोगों को इस वीडियो के लास्ट में वो बताऊंगा। दोस्तों, फिर से वही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने रिलेटिव से भी फ्रेंड सर्कल में भी जरूर कराइएगा। अब यहाँ पर आप साउंड सुनिए और हेडफोन दोस्तों लगा के रखिएगा ताकि आप लोगों को साउंड की क्लैरिटी साफ साफ पता चल जाए यहाँ पर सारा कुछ। और अगर आपको कोई पंजाबी गाने से रिलेटेड इसकी क्लैरिटी सुननी है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको टेलीग्राम पे उसको लिंक शेयर कर दूंगा, एक अलग से एक वीडियो सेंड कर दूंगा जो मैं इस पर यूट्यूब पे शेयर नहीं कर सकता। तो दोस्तों अब इंजॉय कीजिए ये नॉर्मल से म्यूज़िक।
तो दोस्तों ये तो था इसका इनडोर साउंड टेस्ट बोट पर्टिपल 60 का और साथ ही साथ जूक रॉकर थंडर 40 का। एंड यहाँ पर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा मैं अपना ओपिनियन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आप लोगों से ये कह दूँ, अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ताकि मेरी मेहनत सफल हो जाए। और आप लोगों की कोई क्वेरी है इससे रिलेटेड तो या आप लोगों को कैसा लगा है इसका सारा टेस्ट, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कोई खामियां है मेरी तो वो बता सकते हैं, मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में सुधारने की पूरी कोशिश करूंगा। अब मैं दोस्तों अपना ओपिनियन बताता हूं कि ये वीडियो मुझे कैसी लगी है, यानी कि इसमें रियलिटी मुझे कैसी लगी है। मुझे इन दोनों स्पीकर्स में सबसे बेस्ट लगा है बोट पर्टिपल 60। बोट पर्टिपल 60 इसलिए अच्छा लगा है क्योंकि उसमें हमें वूफर्स देखने को मिलते हैं। वूफर्स के कारण इसमें हमें बेस जो है वो डग डग टाइप का नहीं, बूम बूम टाइप का मिलता है, जो कि होता है एक रियल बेस। ये एक तरह हम ये कह सकते हैं होम थिएटर के लेवल पर है, मतलब एग्जैक्ट होम थिएटर नहीं है पर आपको उस तरह का फील इनडोर जरूर दिलाएगा, ये तो पक्का है। मतलब आपको साउंड आउटपुट इसमें कमाल का देखने को मिलेगा। और वहीं पर अगर आप जूक रॉकर थंडर 40 वॉट के स्पीकर की यानी 20 वॉट एक्स्ट्रा है इसमें पर्टिपल 60 से, थंडर की बात करें जिसमें 40 वॉट के स्पीकर देखने को मिलते हैं, उसमें टोटली डग डग टाइप का बेस है, डग डग बेस है। हेडफोन लगाने पे मे भी आप लोगों को कहीं ना कहीं पर बेस सुनाई दिया होगा पर वो रियल बेस नहीं है इसमें, मतलब बेस इतना अच्छा नहीं है, बकवास सा बेस मुझे सुनने को मिला है। मैं गाने सुन रहा हूँ हिंदी पंजाबी, मुझे बड़ा ही बकवास लगा है जूक रॉकर थंडर 40 वॉट का ये स्पीकर। मेरा ओपिनियन सीधा सीधा जाता है, मेरा मतलब मेरे हिसाब से रिकमेंडेड जो स्पीकर रहेगा इन दोनों में से वो है बोट पर्टिपल 60। अब आप लोगों को कैसा लगता है, आप लोग एक वीडियो नहीं यूट्यूब पे हज़ारों वीडियोज़ हैं, देख के आप जज कर सकते हैं। पर मैं जो व्यूज़ देता हूँ अपनी तरफ से पूरा जेन्युइन रिव्यू ही देता हूँ, मुझे कैसा लग रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। और कोई क्वेरी है इससे रिलेटेड आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं या मुझसे टेलीग्राम पर भी मिल सकते हैं। टेलीग्राम पे आपको मिलना क्या है, कैसे करना है, टेलीग्राम ओपन कीजिए ट्रिकी दुनिया अरविंद, बस इतना सा सर्च कीजिए और उसके बाद मेरा ही नाम मेरा ही काम सब उसमें दिखने लग जाएगा आप लोगों को। उस पर आप लोगों को अपना कमेंट जो भी है वो टाइप करना है, मैं जैसे ही अवेलेबल होता हूँ या जैसे ही चेक करता हूँ आपको तुरंत ही उसका रिप्लाई करूँगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। हैव ए नाइस डे।